अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप। मैं आपका दोस्त M.F कंप्यूटर इन्फॉर्मेशन की तरफ से आपको एक बार फिर आपके अपने चैनल पर खुशामदीद कहता हूं। आज मैं आपको बताऊंगा एक ऐप के बारे में जिसके ज़रिए हम कोई भी वॉलपेपर सेलेक्ट कर सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी मेन स्क्रीन पर लगा सकते हैं, लॉक स्क्रीन पर भी लगा सकते हैं। और मैं आपको रिंग टोन्स के ऐप्स के बारे में बताऊँगा और वीडियो वॉलपेपर के बारे में बताऊँगा। ये सब आपको एक ही ऐप में मिलेगा जो मैं आपको बताऊँगा। तो चलिए वक्त ज़ाया किए बिना वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी सबसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आने वाली न्यू वीडियोस आप तक रेगुलरली कंटिन्यूसली पहुंचती रहें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको ऐप डाउनलोड कर लेनी है ज़ेज के नाम से। सबसे पहले आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे ज़ेज। तो ये आपके सामने शो हो जाएगी ज़ेज की इस तरह का आइकन होगा। आप इसकी रेटिंग देख सकते हैं 4.5 स्टार्स हैं इसके और इसके 100 मिलियन से भी ज़्यादा डाउनलोडर्स हैं जो इसे इस्तेमाल कर रहे हैं। मैंने ऑलरेडी ये इंस्टॉल की हुई है, इसलिए मैं आप इसे डायरेक्ट ओपन ही करूँगा। लीजिए व्यूवर्स, तो मैंने इसे डायरेक्ट अब ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद अब मैं यहाँ से कोई भी वॉलपेपर सिलेक्ट कर लेता हूँ। मैं कोई भी यहाँ से वॉलपेपर सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप देख सकते हैं कि आपको बेशुमार वॉलपेपर मिल रहे हैं। मैं यहाँ से कोई भी वॉलपेपर सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे मैंने ये वाला वॉलपेपर सेलेक्ट किया है एक आदमी का, और मैं इसमें से अब ये वाला वॉलपेपर लगाना चाहता हूँ। तो मुझे नीचे एरो का बटन बना हुआ है, एरो का आइकन है जिसके ज़रिए आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी मेन स्क्रीन पर लगा सकते हैं। इसके ऊपर आप क्लिक करें और यहाँ पे ऑप्शन आ गया सेट वॉलपेपर, सेट लॉक स्क्रीन, सेट बूथ, एडजस्ट सेव टू मीडिया फोल्डर। मैं इसे वॉलपेपर के तौर पर मेन स्क्रीन पर लगाना चाहूँगा, इसलिए मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा सेट वॉलपेपर पर और ये थोड़ी देर प्रोसेसिंग मिलेगा। लीजिए व्यूवर्स, ये लग गया है और आप देख सकते हैं ये मेरी मेन स्क्रीन पर, डिस्प्ले स्क्रीन पर इस टाइम शो हो रहा है आदमी का वॉलपेपर जो मैंने डाउनलोड किया है। इसी तरह से आप बहुत सारी इसके ज़रिए डाउनलोड कर सकते हैं रिंगटोन्स। सबसे पहले आपने बैक पे जाना है। इसकी रेटिंग बहुत ज़्यादा है इसलिए इसकी वीडियोस ऐड जिसके ऊपर बहुत शो हो रहे हैं। आप खुद ही देख सकते हैं इसके ऐड्स कितने आ रहे हैं, बार बार आ रहे हैं क्योंकि इसकी रेटिंग बहुत अच्छी है। इसलिए ये हो गया हमारा ऐड कंप्लीट और ख़त्म। सबसे पहले आपने ऊपर लेफ़्ट कॉर्नर पर देखना है 3 बार्स का एक लाइन का बना हुआ है ऑप्शन, आपने इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको वीडियो वॉलपेपर जो रिंग टोन जो नोटिफिकेशन साउंड्स इसके बारे में आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। आपने रिंग टोन्स पर क्लिक करना है। रिंग टोन्स पर क्लिक करेंगे उसके बाद ये देखिए आपके पास बेशुमार रिंग टोन्स आ गई हैं। अगर आपको ये भी नहीं चाहिए आप यहाँ पर सर्च करना है और यहाँ पर अपने मुताबिक जो भी आपने रिंग टोन्स लिखनी है, जिसके मुताबिक रोमांटिक लिखनी है, फनीस्ट लिखनी है, एनिमल्स रिंग टोन लिखनी है, तो आप यहाँ पे सर्च कीजिए और आपके सामने शो हो जाएंगी। और ये देखिए जी, ये रिंग टोन्स हैं। आपने जब ये डाउनलोड करनी है सबसे पहले आपने इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने ये डाउनलोड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और आपने इसको सेट रिंग टोन कर लेना है, सेट नोटिफिकेशन जिस किसी पर आप लगाना चाहे, अलार्म पर लगाना चाहे लगा लें। इस तरह से आप अपने रिंग टोन से वीडियो वॉलपेपर से डाउनलोड कर सकते हैं बआसानी इस एक सिंपल ऐप की बदौलत। तो लीजिए व्यूवर्स, ये था हमारा आज का टॉपिक और ये था मैंने आपको ऐप बताई है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी चैनल को कर दीजिएगा। आपसे मुलाकात होती है इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।